कर्मा एक सिंपल चीज है। तुम जो देते हो वही तुम्हारे पास वापस आता है। अगर तुम किसी की जिंदगी झूठ, फॉल्स होप और फेक प्रोमिसेस से तोड़ते हो ना, तो समझ लो तुमने कर्ज लिया है, और ये कर्ज कभी माफ नहीं होता। ये वापस आता है और इंटरेस्ट के साथ आता है। गौतम बुद्ध का ज्ञान है, जो तुम सोचते हो, जो तुम बोलते हो, जो तुम करते हो, वही तुम बन जाते हो। इसलिए किसी के दिल से खेलना मत, क्योंकि शायद वो इंसान भूल जाए, पर कर्म कभी नहीं भूलता। आज तुम जो कर रहे हो, कल वही तुम्हारे सामने खड़ा होगा। इसलिए सच्चाई चुनो, नियत साफ रखो, क्योंकि कर्म स्लो जरूर होता है, पर कभी गलत नहीं होता।